ला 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 ला। हेलो दोस्तों, आज मैं जा रहा हूँ अपने गांव घूमने क्योंकि मैंने नई थार ली है और मैं अपने गांव वालों को नई थार दिखाना चाहता हूँ। आप भी चलिए मेरे साथ मेरे गांव, बहुत ही मजा आने वाला है मेरे गांव में। तो मैं चलता हूँ अपने गांव की ओर। ला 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 ला। और यार गाइस, ये क्या है? देखिए रास्ते में इतने सारे टॉयज मिले हैं मुझको, नए नए खिलौने हैं गाइस। मेरे को लग रहा है यहाँ पे कोई बच्चा खेल रहा था, उसका ध्यान नहीं रहा है और सारे खिलौने यहीं पे छोड़ गया है। तो गाइस ये खिलौने तो मेरे बहुत काम आने वाले हैं। सबसे पहले मैं अपनी थार को थोड़ी साइड में लगा देता हूँ, सारे खिलौने देखता हूँ मैं। तो गाइस ये मैंने अपनी थार साइड में लगा दी है और ये देखिए कितने प्यारे प्यारे खिलौने दिखाई दे रहे हैं यहाँ से। गाइस बहुत ही खतरनाक खिलौने वाले होने वाले हैं। ये ट्रक है, वो एम्बुलेंस, पुलिस, बाइक, चिंटू भी है, पूरे बाप रे हेलीकॉप्टर भी है। गाइस ये देखिए कितने मजेदार के खिलौने होने वाले हैं। यहाँ पे मेरे को लग रहा है छोटे बच्चे खेल रहे थे और खेलते खेलते अपने खिलौने यहीं पे छोड़ गए हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं घर फ़ोन करता हूँ, घर से मंगाता हूँ अपना बड़ा वाला ट्रक, जिससे कि मैं अपने घर पे सारे ही खिलौने ले जाता हूँ। हेलो हेलो, जल्दी से भाई, यहाँ पे मेरे को बहुत सारे खिलौने मिले हैं। मैं अपनी लोकेशन आपको भेज रहा हूँ, जल्दी से अपना ट्रक यहाँ पे लेकर आ जाइए। और बीच रास्ते तक मैं भी आ रहा हूँ, यहाँ बहुत सारे खिलौने मिले हैं, इनको घर ले आके दोनों मज़े से खेलेंगे। तो गाइस मैं चलता हूँ अपने घर की थोड़ी सी दूर, लोकेशन जो भेजी है मैंने, उनको ट्रक लेने के लिए बुलाया है। जल्दी से वो ट्रक लेने आ जाए। तो आपको फ़ोन करा था मैंने, जल्दी से चलिए, वहाँ बहुत सारे खिलौने मिले हैं ट्रक लेके अपना। तो गाइस ये देखिए हमारा बड़ा वाला ट्रक है और हम इसमें सारे ही खिलौने बहुत ही आसानी से ले जाएंगे अपने घर की ओर। बस थोड़ी सी दिक्कत पड़ने वाली है। तो गाइस ये देखिए हमारा ट्रक यहाँ पे लग चुका है और कितने सारे ही खिलौने, बहुत प्यारे प्यारे खिलौने दिखाई दे रहे हैं। तो भाई ये जल्दी से तुम थोड़े थोड़े खिलौने भर के मेरे घर पे पहुंचा दो फटाफट, जल्दी से, ठीक है? जल्दी जल्दी भरो एकदम। ये क्या है? ये छोटी छोटी कारें हैं। बाप रे, आप देखिए छोटी छोटी कारें, सुपर बाइक हैं। दिखा, वो सुपर कार है, एक मिनट दिखाना यार। ये देखिए सुपर कार होने वाली है गाइस। ये तो जल्दी से ट्रक में लोड कर दीजिए इन सुपर कारों को और मेरे घर पे छोड़िए। मुझसे अब रुके नहीं जा रहा, मैं इनसे घर पे जाकर खेलूंगा। ये भी छोटी कारें हैं। ये देखिए छोटी छोटी कारें गाइस। जिस बच्चे के भी ये सामान यहाँ पे छूटा है गाइस, बहुत ही ज्यादा पछता है। कोई नहीं, हम उनको वापसी कर देंगे, हमसे वो संपर्क करेंगे तो। और ये है बाइक। ये देखिए सुपर बाइक, कितनी खतरनाक सुपर बाइक होने वाली है गाइस। ये तो बहुत ही प्यारी बाइक लग रही है। और इसका ये ड्राइवर, नहीं ड्राइवर तो है ये, इसका वो होगा दोस्त होगा जो पीछे बैठ रहा था। कोई नहीं, इनको भी जल्दी से बैठा ली। ट्रैक्टर देखिए गाइस कितना बड़ा ट्रैक्टर, वो न्यू ट्रैक्टर है गाइस। मेरे को ऐसा लगा जैसे एजेंसी से निकाल के अभी लाए हूँ। बाप रे, ये देखिए ट्रैक्टर, सुपर बाइक, सुपर कार, कितने मजेदार खिलौने होने वाले हैं। और एक और सुपर कार हमारी निकल के आई है, ये देखिए। सब ये रेसर कार होने वाली हैं गाइस। तो भैया आप जल्दी जल्दी से सामान भरिए और हमारे घर पे जल्दी से ले चलिए। बस इतना ही ले चलिए ताकि हमें दिक्कत नहीं पड़े रास्ते में। तेल तो है ना ट्रक में? तेल है तो चलो कोई दिक्कत नहीं है, तेल फुल है तो जल्दी से लेके चलिए। बहुत ही मज़ा आने वाला है। हम घर पे जाके इनसे सारे ही खिलौने खेलेंगे। और मैं अपनी थार को लॉक कर देता हूँ जल्दी से, ताकि कोई ले नहीं जाए। और बहुत इतनी ऊंची चढ़ाई है, ये देखिए गाइस। ये हमारा ट्रक खतरनाक ट्रक है, थोड़ा सा सहारा लगाना पड़ेगा मेरे को लग रहा है। और ये निकल चुका है घर की ओर। थोड़ी सी ही दूर मेरा घर आने वाला है गाइस। ये देखिए मेरा घर आ चुका है। बस यहीं पे उतार दो भैया, सारा सामान यहीं पे लगा दो। और मेरे पहले से ही खिलौने देखिए, एक खिलौना वो पड़ा है जो मेरी ट्रेन है, मिनी ट्रेन, में इससे खेलता था और ये अब भी मेरे पास रहती है। इसके डिब्बे पता नहीं कहाँ है, मैं इसको यहाँ रख देता हूँ। सारे खिलौने मेरे यहाँ पे रख दीजिए, एक एक करके सारे खिलौने यहाँ रख दीजिए। हम बाद में खेलेंगे, पहले वहाँ से सारे खिलौने लिया मैं। तो गाइस ये देखिए मेरे इतने सारे खिलौने यहाँ पे उतर चुके हैं। भैया ने सारे ही खिलौने यहाँ उतार दिए मेरे घर पे। और हम फिर से दूसरा के लिए खिलौने लेने जा रहे हैं हम। जल्दी से चलिए भैया, थोड़ी स्पीड बढ़ा के चलो ट्रक की यार। फिर गाइस हम आ चुके हैं अपनी लोकेशन पे सारे खिलौने भरने के लिए। अब के एक बार नहीं, दूसरी बार में सारे ही खिलौने चलेंगे। देखिए ये न्यू मिनी कार गाइस, ये रेसर कार अभी बच्चे ने खोली भी नहीं थी, ये यहीं पे रह गई है उसकी। तो हम जल्दी से रख लेते हैं इसको। अरे बाप रे, ये नंदी महाराज, मेरे को लग रहा है ये शायद बचते हैं, पोंपो वाले दिखेंगे। एक बार बजाना इनको। ओफो, ये देखिए गाइस, ये नंदी महाराज पोंपो वाले थे, इनको भी बच्चा यहीं पे छोड़ गया है। और ये क्या है? मिनी बाइक, नहीं रेस बाइक है। देखिए इसका ड्राइवर कितना खतरनाक है भाई। ये शायद चलती भी होगी, खींचने से देखना, एक मिनट, खींचने से चलती है ये। अरे बाप रे, ये तो मेरे दोहरे लोग आ गए गाइस। बहुत ही मजेदार मेरे को खिलौने मिले हैं। बाप रे, सही हुआ सबसे पहले मैं आ गया सुबह, नहीं तो किसी और को मिल जाते मेरी जगह। और ये चिंटू भी है, मिला है गाइस हमको, चिंटू भी मिला है। चिंटू को भाई थोड़ा सही से बैठाना
ताकि चिंटू को चोट नहीं लगे। तो मेरे को लग रहा है भाई 4-5 चक्कर करने पड़ेंगे भाई, ये वीडियो लंबी होने वाली है। तो बच्चों बने रहे लास्ट तक, इस वीडियो में काफ़ी मज़ा आने वाला है। और ये हमारे घर के लिए ट्रक निकल चुका है, बस थोड़ी सी दिक्कत यहीं पे पड़ती है, ट्रक को थोड़ा उठ के जाना पड़ेगा। ये देखो गाइस, और थोड़ा सा सहारा मैं लगा देता हूँ इस पर ताकि ये गिरे नहीं। चलिए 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 चलिए, जल्दी से चलिए। ये हमारा घर आ गया है भैया, जल्दी से इसको मुड़ा के एकदम लगा दीजिए, हमारे सारे खिलौने उतार दीजिए। और मेरे को तो लग रहा है ट्रक का पहिया ख़राब हो गया है, देखिए ये निकल रहा है। सबसे पहले आप अपने ट्रक का पहिया ठीक करना, ताकि हमें कोई दिक्कत नहीं पड़े आगे चल के। इसका पहिया देखो निकल रहा है ये वाला, हाँ इसको ठीक करो पहले। हो गया ठीक, चलो फिर जल्दी से चलो भाई, हम फिर चल दिए हैं। ये क्या है भाई, चलो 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 चलो, उतर गया ट्रक, उतर गया। तो भाई हम फिर से आ चुके हैं। ट्रेन रखोगे सबसे पहले? हाँ, ट्रेन तो यार पूरा ट्रक घेर लेगा भाई। घेरने दो। नहीं नहीं, ट्रेन नहीं, ट्रेन बाद में लेके चलेंगे, पहले और सामान लेके चलो। पहले लेके चलते हैं घर। घर सबसे ऊपर लगा लो भाई, आगे लगाओ घर यार। मतलब हेलीकॉप्टर। अरे बाप रे, हवाई जहाज भी, हेलीकॉप्टर भी है। काफी महंगा सामान लग रहा है। मैंने किसी जिस बच्चे का भी यहाँ खिलौने रहे हैं ये। अब ये रखते हैं डॉक्टर सामान। अरे ये डॉक्टर किट भी है भाई, देखो यहाँ डॉक्टर साहब भी थे, मुझे लग रहा है यहाँ पे बच्चों के साथ डॉक्टर किट। इसको बाद में लेके चलेंगे भाई, पहले अपना सामान भरो यार। ड्राइवर साहब तुम भी आधी मुझोरी कर रहे हो फिर, इसका मतलब पैसे हमें देने हैं तुम्हें। ये हाँ मिनी ट्रक रखो, पिस्टल आकर टांग दो ये, नहीं तो इस पिस्टल से धूचो धूचो कर दूंगा अभी। तो यार मेरे को तो लग रहा है ट्रक ड्राइवर भाई मुझसे पैसे ऐटने के चक्कर में है, इसने भी 2 चक्कर मार दिए और सामान मेरा पहुंचाया नहीं सही से। कोई नहीं, चलो फ्री का सामान मिल रहा है तो कुछ ना कुछ तो घाटा खाना ही पड़ेगा। चलो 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 जल्दी से चलो। ये देखिए कितना लोड हो रहा है ट्रक में यार। चलो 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 चलो, उठ गया उठ गया उठ गया उठ गया उठ गया, चलो चलो। अरे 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 अरे, ट्रक में से सामान गिर लगा है गाइस। तो भाई आप जल्दी से छोड़ के आइए, मैं आपका यहीं पर रुकूँगा, मैं थक गया हूँ चलते चलते। तो गाइस ये देखिए हमारे घर पे सामान लोडिंग होने गया है। और मैं आपको बता दूं इतना सारा सामान जो मिला है सब फ्री का सामान है मेरे पास, और काफ़ी महंगा महंगा सामान है गाइस। तो मैं इस ट्रक वाले को ज़्यादा पैसे नहीं देने वाला, जिससे मेरा फ्री में काम हो रहा है। इसको मैं बाद में मना कर दूंगा भाई, मेरे पास पैसे वैसे नहीं है। इससे पहले सारा सामान ढुआ लेता हूँ, कहीं ये बात सुन ले जल्दी से। कोई नहीं, आ गए भाई आ गए आ गए आ गए। तो गाइस देखिए हमारा सामान रख के ट्रक आ चुका है। अब कैसे फिर भर लो भाई, आपको ज़्यादा करके सामान भरना, ठीक है? आएगा कैसे ये? हमें नहीं पता कैसा आएगा, पैसे पूरे देने हमें। ये आपको दिमाग लगाया भाई ड्राइवर ने, ट्रक ड्राइवर ने आपको दिमाग लगाया है। सारा सामान हमारा जल्दी से भर रहा है। तो भाई ये देखिए इतना तगड़ा सामान हो चुका है इसमें। ट्रक के पहिए सही है सारे हिल रहे, मेरे को लग नहीं रहा है ये घर लो पहुँचा देगा। अरे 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 अरे, अगर इसमें टूट फूट हो गई कोई भी खिलौने में तो मैं आपसे पैसे काट लूँगा। अरे यार ये ड्राइवर ही मुझे लग रहा है पिए हुए दिखे शायद। फ्री का सामान मिला है उसको भी तोड़ने में लगा पड़ा है ये ड्राइवर। अब फिर से चलते हैं, पता नहीं घर में पहुंच पाएंगे या नहीं। पहुंच पाएंगे नहीं, वो तो मैं आपको बता दूंगा भाई पहुंच पाओगे कि नहीं। अगर मेरा एक भी सामान टूटा, फ्री का चाहे कैसे भी है, पैसे मैं दूंगा आपको उसके किराए के। चलो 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 चलो। तो गाइस यहाँ से तो हमने पुल पार करा दिया है, कुछ देखते हैं ये पहुँचा पाएगा या नहीं। देखिए देखिए पहुँच गया, पहुँचने वाला है। मेरा सारा सामान घर पहुँचने वाला है। मैं इधर से दिखा देता हूँ आपको भी, मेरा घर दिखाई दे रहा है। देखिए मैंने कैमरे लगा रखे हैं ड्राइवर के पीछे, ताकि मेरा कोई भी सामान ये ड्राइवर चोरी करके नहीं भाग पाए। तो गाइस ये देखिए कैमरे में चेक कर रहा हूँ मैं। जल्दी आ जाओ भाई, जल्दी आ जाओ जल्दी आ जाओ जल्दी आ जाओ। आगे आ गया हमारा। देखिए ये बहुत ही प्यारा ट्रक लग रहा है गाइस मुझे, ये सामान ढोने वाला। हेलीकॉप्टर क्या कर रहा है यहाँ? अच्छा अरे हेलीकॉप्टर यहीं रह गया, कोई नहीं। आपके चलो कार रख लो, मिनी ट्रक रख लो, सारा सामान आपके एक बार में ले जाना है। आपके एक बार में चला जाएगा। इसको ट्रक को आगे रखो भाई, ये बैलेंस बनाए रखेगा। हाँ कार पीछे रखो, पुलिस कार। ये इस ट्रक को मैं ले जाऊंगा भाई, इस वाले ट्रक को रहने दो तुम। ये कार ये ले चलो, ट्रेन ले चलो। नहीं तो एक चक्कर और मार देना, कोई दिक्कत नहीं है, पैसे फालतू लग जाएंगे कोई। चलते तो भाई ये देखिए सामान हमने भर लिया और हम चलते हैं। थोड़ा सा सहारा लगा देना भैया। ठीक है इसके पैसे काट लूंगा मैं, सहारा लगाने के भी।
ये देखिए गाइस, ये पुल है थोड़ा सा ऊंचा, यहाँ को इनका ट्रक थोड़ा दिक्कत करता है। अरे बाप रे, ये तो बहुत खतरनाक एक्सीडेंट होने से बच गया। अभी हमारा सारा ही सामान टूट जाता। कोई नहीं कोई नहीं। कोई नहीं, अभी पैसे देख कर दे दे तो ये बताऊंगा, कोई है नहीं है। जल्दी जल्दी पहुँचाओ फिर। इस ड्राइवर ने 2 बार सामान गिरा दिया है, अब इसके पैसे कटेंगे गाइस, तो ये ज़्यादा ही होशियार बनना है अपना आप में। जल्दी घर पे पहुंचा बेटे, मैंने कैमरे लगा रखे हैं तेरे पीछे, अब मैं देख लूंगा सारी चीज़ें क्या कर रहा है तू। तो भाई मैंने चुपके से कैमरे लगा रखे हैं अपने घर के आगे, और मैं देखता रहता हूँ ड्राइवर क्या कर रहा है, सारा सामान पहुँचा रहा है नहीं। तो ये आ चुका है, आगे आगे आगे, जल्दी आ जाओ भाई, लास्ट चक्कर हो रह गया है। ले चलो फिर मैं अपनी थार, यार जल्दी, मैं थार धूम में खड़ी है काफ़ी टाइम से। इसे भी इसमें रख लेते हैं। रख लो भाई, रख लो, इसको भी रख लो। चलो अब हमारे पैसे देने के लिए तैयार हो जाओ। पैसे तो भाई मेरे ड्राइवर को पागल बना दूंगा, इसको कोई पैसे वैसे नहीं दूंगा, एक कोई छोटा मोटा खिलौना देखें ऐसे भेज दूंगा, ठीक है। और इसमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान तो कर ही दिया है, इसके लिए चलो भाई मैं अपनी थार स्टार्ट करके लाता हूँ जल्दी से। 85 लाख की थार है गाइस ये मेरी, देखिए कैसे स्टंट कर दिए। तो गाइस मैं आ चुका हूँ अपने घर, और हम देखते हैं कितने सारे कितने प्यारे प्यारे खिलौने, ये ड्राइवर ने कहीं खिलौने चुराए तो नहीं, हम देखना चाहेंगे। तो मैं आ चुका हूँ अपने घर, ये मेरी थार, मैं इसको एक साइड में लगा देता हूँ सबसे पहले, उधर रहने देना। तो ये मेरी थार है, मैंने इसको साइड में लगा दिया, मैं खिलौने चेक करने वाला हूँ जो मुझे वहाँ पे मिले थे। तो आप देख सकते हैं गाइस कितने सारे खिलौने मेरे को यहाँ फ्री में मिले थे वहाँ पे, ये सारे ही मेरे घर पे ड्राइवर ने लगा दिए, और मैं इस ड्राइवर को कुछ भी नहीं देने वाला, सिर्फ एक कार देखे, वो वाली कार डालो भाई ड्राइवर भैया अपनी, और यहाँ से चले जाओ जल्दी, तुमने बहुत ज़्यादा नुकसान कर दिया था मेरा। हम जा रहे हैं अपने ट्रक लेके। हाँ जाओ तुम, आज के बाद दिखाई मत देना है। तो भाई मैंने ड्राइवर को तो मैंने भेज दिया है, बोलता हुआ जा रहा था काम निकल गया, ये है वो है, मैंने सुनी नहीं। और आप देखिए कितने प्यारे प्यारे कितने अच्छे अच्छे खिलौने यहाँ लगे हुए हैं गाइस, तो बहुत ही मज़ेदार हो गई है भाई। आज का दिन तो बन गया भाई, आज गांव नहीं जाऊंगा, कल गांव जाऊंगा। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और प्यारा सा कमेंट करें, और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। बाय बाय।